बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? अभी ये बाहर से घूम के आ गई हैं। अब इनको मैंने मकाई डाली है तो अब ये मकाई खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं। वहाँ मैंने इनके लिए मिक्स दाना चोकर वंडा तैयार करके रखा हुआ है खली के साथ, तो कुछ वहाँ जा रही हैं खाने के लिए। ये रखा हुआ है इनका। अब ये सारी इधर आ गई। ऊपर चढ़ जाती हैं। छोटी वाली को तो बुखार आया हुआ है। ये मुर्गे हैं, खरगोश हैं। हल्की हल्की ठंड हो गई है। वाइट वाले बेचारे को भी मोशन लगे हुए हैं। अभी ये इनकी सारा दिन की खुराक हो गई है। शाम को फिर ये घूमने जाएंगी, आपस में लड़नी है। आ जाओ, चलो। खुली खुला है इनका फार्म, साफ़ सुथराई रखी हुई है इनकी। ये अभी बच्चे देने वाली है। एक डेढ़ महीने का टाइम रह गया है दोनों का, तो इंशाल्लाह ये जनवरी में दे देगी बच्चे। दूध इसने अभी पुश कर लिया, पहले दे रही थी, अब कम कर दिया दूध। असील मुर्गा है। शरारती ऊपर चढ़ गया। इनमें 3 बकरे और 3 बकरियां, टोटल 6 हैं।
खरगोश भी इंतज़ार में है खाने की। आज घास नहीं खा रहे, मकाई डाली थी तो नहीं खाया इन्होंने। अब ये चोकर खाने के चक्कर में लगे हुए हैं। ये इनकी पहुंच से बाहर हुई हुई है, जिसकी वजह से ये नहीं खा पा रहे। ये दो बहन भाई बेचारे आज सुस्त हुए हुए, भाग गया।